कैसे गुजर बसर कैसे हो रहा है? ये ना पूछे तो बेहतर है। खून के आंसू रो जाएंगे, तू भी रो पड़ेगा। ये सच बात है, झूठ नहीं। ये किसी कोई एनकों वाली दुकान है या कोई बैंक है। मैं फेसबुक देख रहा था तो मेरे सामने आ गए। वो कहता है मेरी 20,000 तनख्वाह है और मैं 12 घंटे ड्यूटी देता हूं और मैंने बीएससी की हुई है, मैं तालीम याफ्ता हूं, मैं पढ़ा लिखा हूं। तो मैंने अपने मालिक से कहा है अंदर जाके मुझे 1 कप चाय का रोजाना अगर दे दे तो आपकी मेहरबानी होगी। और मालिक वो पता है क्या कहता है? कहता है मैं 1 कप चाय का अफोर्ड नहीं कर सकता। यकीन करें, नीचे एक नंबर लिखा था, मैं उस बंदे को ढूंढ रहा हूं कि कहीं से वो बंदा मुझे मिल जाए तो मैं उसकी हेल्प जरूर करूं। यकीन करें कि वो रोने लग गया। कहता है कि मैं 12 घंटे इधर खड़ा होता हूं